हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों से एक बात शेयर करती हूँ कि मेरे को ना कम से कम 15 दिन हो गया है। बहुत सूखा खांसी होता है, कफ वाला खांसी नहीं है, सूखा खांसी। और कभी कभी जैसे लगता है कि सीना जाम है जैसे। तो डॉक्टर को दिखाए थे तो सिट्रीजिन, पैरासीटामोल ये सब टैबलेट दिए थे और थोड़ा सा कफ सिरप भी पी रहे थे। तो ज़्यादा आराम तो अभी हमको मिला नहीं है, लेकिन आपको बताते हैं। लाइट अभी नहीं जलाए हैं, ऐसे ही अच्छा लग रहा था तो बैठे थे, तो मेरे मन में आया कि आपके साथ भी शेयर करें। तो एक सब्जी बेचने के लिए यहाँ पे आई थी, आदिवासी महिला थी, तो भिंडी बेच रही थी। तो हम ले रहे थे उससे भिंडी और कुछ नेनुआ लाई थी। तो बोली कि मेरे को लगातार खांसी हुए जा रहा था, तो बोली कि दीदी आपको कितना खांसी आ रहा है, आप नहीं खाया कुछ दवाई? हम लोग बहुत दवाई खा रहे हैं, आराम ही नहीं मिल रहा है। और देखो ना, लगातार खांसी आता है तो आते ही रहता है, फिर बीच में थोड़ा पानी पी लेते हैं तो थोड़ा सा ठीक लगता है, फिर बीच बीच में आते रहता है। तो हम एक बात बोली एक बात हम बोलेंगे, दीदी तुम करेगा? हम लोग क्या बोलो? तो बोली कि हम जो बता रहा है ना वो तुम खा के देखो, ज़रूर आराम होगा। हम लोग बताओ। तो वो जो नुस्खा मेरे को बताई है दोस्तों, वो मैं आपके साथ बना के दिखाऊंगी और शेयर करूंगी कि कैसे कैसे क्या क्या करने बोली है। एक हफ्ते से खा के देखी हूँ दोस्तों, तो मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। और मेरे को लगा कि देखो, इतना पैसा खर्च करे दवाई में, फिर भी आराम नहीं मिला, पर ये कुछ आयुर्वेदिक जैसा ही हुआ सोचिए, तो इससे मुझे आराम मिला है। तो हम सोचे कि जब मुझे आराम मिला तो हम ये चीज़ आप लोग के साथ भी शेयर करते हैं। जिनको अच्छा लगे वो करके देखिएगा। हाँ, और हमको अच्छा लगा इसलिए हम आप लोग के साथ शेयर कर रहे हैं। तो उसको हम आपको बना के दिखाएंगे, कैसे कैसे बनाते हैं और कैसे खाना है। तो मेरे साथ बने रहिए, मैं दिखाती हूँ आप लोग को बना के कि वो कैसे बताई और कितना आराम मेरे को मिला है। तो इस तरह से वो बना रहे हैं। तो इसमें कम से कम 2 चम्मच घी डालिए। घी थोड़ा गर्म हो गया है तो इसमें डाल देंगे अब थोड़ा सा अदरक और इसको थोड़ा सा चला लेंगे। तो अदरक पहले डाले हैं, तो अब इसमें डाल देंगे ये 4-5 कूटा हुआ लौंग, हल्का हल्का कूटे दरदरा सा। लौंग हो गया तो थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी और इसको भी मिला लेते हैं। जैसा वो बताई है ठीक उसी हिसाब से हम कर रहे हैं। और थोड़ा सा गोलकी पाउडर, इसको भी मिला लेते हैं। थोड़ा सा हो गया है तो अब इसमें थोड़ा सा सिंधा नमक बोली है और इसको भी मिला लेते हैं। अगर आपको प्रेशर है तो आप ये नमक को स्किप कर सकते हैं। और ये अच्छी तरह से लाल हो जाएगा। इसको ठंडा करके, बहुत ठंडा नहीं, किसी कटोरी में ढाल लीजिए और पूरा जितना भी डाले, एक बार में नहीं पीना है। इस तरह का स्पून से 2 स्पून आप सुबह शाम बोली 2 बार उसको पी के देखो, एकदम ठीक हो जाएगा। तो हम तो यही ऐसे ही बना के पी रहे हैं दोस्तों, तो मेरे को बहुत आराम मिला है। और अब देते हैं गैस को बंद कर। और देखिए रेडी हो गया है। देखिए कि कटोरी में हम ढाल लिए हैं और थोड़ा ठंडा हो गया है। तो इसको जो है ऐसे 2 चम्मच, इसको फ्रिज में रखने का जरूरत नहीं है। इस कटोरी को ढककर, एक ढक्कन से इस कटोरी को ढक के रख दीजिए और सुबह शाम जब पीना है तब थोड़ा सा गर्म कर लीजिए दूसरे बर्तन में और उसको इस तरह से लेके पी लीजिए, या उंगली से भी पूरी अच्छी तरह से उसको चाट लीजिए।
आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, हमको तो मिला है। तो इस तरह से 2 चम्मच आप सुबह, 2 चम्मच शाम पी लीजिए, बहुत ही फ़ायदा करेगा। और हमें तो बहुत फ़ायदा किया है दोस्तों। बाय।